وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. حاضرین جمعہ اور خواتین اسلام، وقت کی اہمیت، وقت کی قدر و قیمت، اس سلسلے میں آج کے خطبے میں کچھ باتیں کہی جائیں گی، آپ ان کو غور سے سنیں اور وقت کا صحیح استعمال کیسے کرنا ہے اس کو جانیں. قیامت کے دن ہم سے بہت سارے سوالات ہوں گے، تم نے عمر کیسی گزاری، عمر کیا ہے، یہی وقت ہے، تم نے وقت کیسے گزارا. قیامت میں سوال ہوگا جی، نماز کا سوال ہوگا، روزے کا سوال ہوگا، اسی طرح اس کا بھی سوال ہوگا کہ تم نے وقت کیسے گزارا. وقت اللہ نے انسان کو بہت ساری نعمتیں دی ہیں، سب سے قیمتی نعمت اللہ کی وقت ہے. یہ وقت اللہ نے سب کو برابر دیا ہے، کافر کو، مسلمانوں کو، نبی کو، صحابہ کو، ملحد کو، اللہ کو نہیں مان، سب کو اللہ نے دن رات کے 24 گھنٹے ہی دیے ہیں. نیک لوگوں کو زیادہ وقت، برے لوگوں کو کم وقت، ایسے نہیں ہے. البتہ نیک لوگ اپنے وقت کو صحیح استعمال کر کے بہت سارے کام زیادہ کر لیتے ہیں جو گنہگار نہیں کر پاتے. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں ہمارے بہت سارے علماء وقت کی قدر کیے، اور وقت کی قدر کرنے کی وجہ سے کتنی کتابیں لکھے، حدیث کی کتابیں لکھے جی، حافظ ابن حجر اسقلانی رحمۃ اللہ علیہ کتنی کتابیں لکھے، فتح الباری کی بڑی بخاری کی شرح ہے، حافظ شمس الدین ذہبی رحمۃ اللہ علیہ کتنی کتابیں لکھے، امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کتنی کتابیں لکھے. ان کو کوئی کام نہیں، دوسرا سب کوئی کام نہیں، جائیں ہوٹل میں چائے پئیں، ایک 10-15 منٹ وہاں گزاریں، ان سے جا کر بات کریں، ادھر دیکھیں ادھر، کچھ بھی کام نہیں. بس ان کا کام تھا دن رات اللہ کو یاد کریں، کتابیں لکھیں، کھائیں پئیں، آرام کریں، لوگوں کا حق ادا کریں. اتنا یہ بےکار وقت کبھی نہیں گزارتے تھے. تو اس لیے آدمی کو وقت کی قدر کرنی چاہیے، سب سے بڑی دولت وقت ہے. آپ اگر سونا ہے، چاندی ہے، ہیرے جواہر ہیں، ان سے بھی زیادہ قیمتی نعمت اللہ نے ہم کو دی ہے وقت. جواہر، سونا، سب نقصان ہو گیا، پیسہ نقصان ہو گیا، وقت ہے کما لے سکتے، وقت ہے کما سکتے. وقت چلا گیا، سونا دیے تو آتا، جواہر دیے تو آتا، خریدنا چاہیں گے تو آئے گا، نہیں جی. ہم سے لدی مرا اللہ قربی ہی یا جی جو اہل الارض عند ردی ہی،
कल जो अभी गुजर गया, दुनिया के पूरे लोग मिलकर भी कोशिश करें उसको वापस लाने की, नहीं ला सकते। ये तो कल की बात है। एक घंटा जो अभी गुजरा, एक मिनट जो अभी गुजरा, वो भी नहीं आ सकता वापस। हमारी जो सांस निकलती है, जाहिर बात है, उसको भी वापस नहीं ला सकते। निकल गई निकल गई। इतना कीमती वक्त है जी इंसान का, इसलिए इंसान को वक्त की कदर करनी चाहिए। सबसे बड़ी दौलत अल्लाह ने वक्त की दी है, और ये दौलत सबको दी है। मैंने सूरह असर की तिलावत की, अल्लाह ने ज़माने की कसम खाई। ज़माना क्या है? वक्त ही ना। वक्त की अल्लाह ने कदर खाई, कसम खाई। फिर उसका चाँद की कदर कसम खाई, सूरज की कसम खाई, रात की कसम खाई। ये सब दिन रात के औकात ही हैं। वक्त कितनी कीमती चीज़ है कि अल्लाह ने कुरान मजीद में कितनी जगह ये सब कसम खाई है। लेकिन इंसान ऐसा है, वक्त की कदर नहीं करता। उसको ये भी नहीं मालूम कि क़यामत में अल्लाह वक्त के मुतल्लिक पूछेगा क्या। ऐसा इंसान समझता है। बहुत सारे लोग सोचते होंगे, समझेंगे, भाई नमाज छोड़े तो अल्लाह पूछेगा, भाई रमज़ान आया, रोज़े अगर नहीं रखे तो अल्लाह पूछेगा, ज़कात नहीं दिए तो अल्लाह पूछेगा। वक्त के मुतल्लिक कौन भी सोचता नहीं है, वक्त के मुतल्लिक अल्लाह पूछेगा। बहुत बड़ा सवाल होगा। अल्लाह ने कहा कसम है ज़माने की, सारे लोग घाटे में हैं, टोटे में हैं, नुकसान में हैं। सारे लोग, मुसलमान भी, काफिर भी, यहूदी भी, ईसाई भी। लेकिन चार बातें जिसके अंदर होंगी वो इस नुकसान से निकल जाएंगे, इस घाटे से निकल जाएंगे। वो चार बातें क्या हैं? आमनो, अल्लाह पर ईमान लाए जी, इससे मुसलमान निकल गए काफिरों से। अब मुसलमानों में सिर्फ कलिमा पढ़ के कितने लोग रहते, अमल नहीं करते। अल्लाह ने कहा अमलुस सालिहात, दूसरी शर्त लगाई अल्लाह ने, नेकी के काम करते रहे, शरीयत के मुताबिक ज़िंदगी गुजारे, सुबह से लेकर शाम तक इस्लाम ने जैसे कहा है वैसे ज़िंदगी गुजारे। फिर इसके बाद एक आदमी इससे निकले, दूसरा आदमी वतवासौ बिलहक, दीन पर कायम रहे और लोगों को वसीयत करे। देखो ईमान लाने के बाद जन्नत मिलेगी ना, जन्नत सस्ती नहीं है। अला इन्ना सिरातल्लाहि गालिया, अल्लाह की जो पूंजी है, अल्लाह की जो नेमत बहुत भारी है। जान देना पड़ता, माल देना पड़ता, सब कुछ देना पड़ता, सबको वो वसीयत करते हैं। वतवासौ बिलहक, हक की वसीयत करें। तो निकले दो आदमी निकले, तीसरे और आखिरी आदमी वतवासौ बिस्सब्र, नेकी के काम करें, ईमान लाए, मुसलमान हुए। बहुत तकलीफ होंगी, परेशानियाँ होंगी, कभी जान भी देना पड़ेगा, नुकसान भी होगा, लेकिन सब्र करना जी। सब्र करो तो जन्नत की नियामत मिलेगी। इन्नमा युवफ़ सबिरूना अजरहुम बिगैर हिसाब, अल्लाह ताला मोमिनों को, सब्र करने वालों को बेहिसाब देगा बदला। तो ये चार बातों, चार चीज़ों में से मैंने कहा सारे लोग घाटे में हैं, काफिर भी मुसलमान भी। मुसलमान निकले आमनो, अमिल सालिहाती, वतवासौ बिलहक़ी, वतवासौ बिस्सब्र, ईमान लाए, मुसलमान निकल गए सारे लोगों में से। फिर उसका नेकी के काम किए। अब हर आदमी को सोचना चाहिए मैं दिन रात में कितनी देर मुसलमान हूँ, सोचना चाहिए। औरतों को भी सोचना चाहिए, मर्दों को भी सोचना चाहिए। मुसलमान ना, ईमान लाए, इस्लाम कबूल किए, कितने वक्त की नमाज पढ़ना है और क्या क्या करना है, कुरान पढ़ना है, सीखना है, समझना है। ईमान लाने से काम नहीं होता, अमल भी करना। इसीलिए कहते हैं ये जो परिंदा है दो पर से उड़ता है,
एक पर से परिंदा उड़ता नहीं। ईमान एक पर है, दूसरा पर क्या है, अमल है। ये दोनों पर रहेंगे तो परिंदा उड़ेगा। वैसा एक मुसलमान सिर्फ ईमान लाया, नजात नहीं मिलेगी। हाँ, अमल भी किया, उसको नजात मिलेगी। और ऊंचा दर्जा चाहिए क्या? तवासो बिल हक, आपस में एक दूसरे को हक की वसीयत करते रहो। बाप है बेटों को वसीयत करता रहेगा, इमाम खतीब है वो लोगों को नसीहत करता रहेगा, देखिए हम पर परेशानी आएंगी, सब कुछ होगा, हक को कबूल किए हैं। कभी तो ऐसे कहेंगे हिंदुस्तान से निकल जाओ, कभी कहेंगे सीए आएगा, तुम लोगों को अपनी शरीयत साबित करनी पड़ेगी, कभी मस्जिदें गिराई जाएंगी, कभी मदरसे तोड़े जाएंगे, कभी मॉब लिंचिंग में मुसलमानों को मार दिया जाएगा। सब्र रहो जी, ये हक पर कायम रहो। अल्लाह ने कहा ना, वला नब्लुवन्नकुम बिशय्यिन मिनल खौफ, अलबत्ता हम तुमको ज़रूर आजमाएंगे थोड़े डर से, बुरे डर से नहीं। वो बुरा डर तो जहन्नम है, जिसे अल्लाह के नेक बंदे डरते हैं और हमेशा परेशान रहते हैं, या अल्लाह जहन्नम से बचा, जहन्नम से बचा, वकीना अज़ाब अन्नार, वकीना अज़ाब अन्नार कहते रहते हैं। तो इस तरह दो हक की वसीयत करते रहे, सब्र की वसीयत किए, मर जाओ लेकिन सब्र का दामन नहीं छोड़ना जी, सब्र करो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत मुआज़ इब्ने जबल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से कहा, ला तुशरिक बिल्लाह वैन कुल्तिल्ता व हुर्रिता, मुआज़ अल्लाह के साथ शिर्क नहीं करना, अगरचे कि तुमको आग में जला दिया जाए, अगरचे कि तुमको काट के बोटी बोटी कर दिया जाए, शिर्क नहीं करना जी, ऐसे अल्लाह के रसूल ने फरमाया। हाँ, कभी ऐसा होता है मजबूरी में कोई कलिमा बोलना पड़ता है। हाँ जी, किसी ने कह दिया कुछ और, कुछ और कलिमे कुफ्र की बात बोल दिया, वक़ल्बुहु मुतमइन्नुन बिल ईमान, लेकिन दिल में ईमान बसा हुआ है, वो मजबूरी में कभी बोलते हैं। तो देखो, अल्लाह ने कसम खाई, मैंने कहा कि हिसाब होगा क़ियामत के दिन, वक्त का कैसे गुजारे वक्त। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ला तज़ूलु क़दमा अब्दिन, कोई भी आदमी क़ियामत के दिन अल्लाह के सामने से नहीं गुजर सकता, उसके पैर जम जाएंगे। पांच बातों का जवाब देना पड़ेगा या चार बातों का जवाब देना पड़ेगा? अन उमरी ही फीमा अफना हो, ज़िंदगी कैसे गुजारे, 10 साल के हो गए, 12 साल के हो गए, लड़का हो लड़की हो, अब मुकल्लफ हो गए, अब इनको दीन पर अमल करना ज़रूरी है। 7-8 साल के बच्चे हैं उनके लिए नहीं, इसीलिए अल्लाह के रसूल ने फरमाया, तुम्हारे बच्चे बच्चियाँ 7 साल के हो जाएं तो नमाज का हुक्म दो, लेकिन 10 साल के हो गए नमाज नहीं पढ़ते, मार कर उनको नमाजी बनाओ। आज कौन करते हैं जी, अपने बच्चों के साथ बच्चियों के साथ कुछ भी ज़रा कुछ हो जाए तो सुला देते हैं घर में, नहीं ठंडी ठंडी पड़ती है, बारिश पड़ती है, सख्त धूप है, मत जाओ घर में, नऊज़ु बिल्लाह, नमाज के लिए कोई अहमियत नहीं। तो अल्लाह के यहाँ से हिसाब देना पड़ेगा, 12 साल का हो गया, 10 साल का, अब 70 साल का हुआ तो 60 साल का हिसाब देना पड़ेगा, सुभान अल्लाह, एक एक दिन का हिसाब देना पड़ेगा जी, कैसे हुआ, क्या हुआ, तुमने क्या नेकी के काम किए, क्या गुनाह किए, सोच के देखिए, हिसाब दे सकते हैं क्या? अल्लाह ने कहा ना कि हमारे फरिश्ते हैं, मुकर्रर हैं, तुम जो कुछ भी करते हो उनको मालूम है, वो लिखते हैं, माई अल्फिदु मिन कौलिन इल्ला लदैही रकीबुन अतीद, अतीद उनके ज़बान से जो भी बोल निकलता है उनको नोट कर लिया जाता है। कितना है जी, तो हमको चाहिए कि पहली बात ये भी, उम्र तुमने कैसे गुजारी, ख़ास कर नौजवानों के ताल्लुक से अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, वन शबाबी ही फीमा अबला हो, जवानी में आदमी अल्लाह से गाफिल रहता है, जवानी का जोश रहता है,
जवानी दीवानी बोलते हैं ना, कुछ भी ख्याल नहीं, मस्त रहता है। और जवानी में शैतान जवानों को ज़्यादा गुमराह करता है, कभी फोटो बताता है, कभी लड़कियों को बताता है, कभी और कुछ करता है, गलत चीज़ें खाने पीने के लिए भी कहते रहता है। जवानों का काम यही है कि साहब यहाँ गए होटल में बैठे, वहाँ गए गपशप किए, शबाब ही थी मामला, जवानी तुम्हारी कैसे गुजरी। इसीलिए जवानी की बड़ी अहमियत इस्लाम के अंदर है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी फरमाया, वशाबुन नशा फी इबादतिल्लाह, अक्ष के साये के नीचे सात किस्म के आदमियों को जगह मिलेगी। उसमें एक नौजवान ऐसा भी होगा जो अल्लाह की इबादत में ज़िंदगी गुजारा, ये करोड़ नौजवान हैं अल्लाह वाले, अल्लाह की इबादत में ज़िंदगी गुजारे, ये करोड़ 10 करोड़ 20 करोड़ नौजवानों को अर्श के साये में जगह मिलेगी। जवानी के इस्लाम के अंदर बड़ी अहमियत है, इसलिए जवानी का ख्याल करना चाहिए। अल्लाह के रसूल ने तो भी फरमाया, या माशर शबाब मनीषता इनको मुलबा अता फल तजबत, नौजवानों सुनो, अगर तुमको शादी की ख्वाहिश है, हैसियत है, शादी कर लो जी। शादी करने से निगाहें नीची हो जाएंगी, इधर उधर देखना लड़कियों को बंद हो जाएगा। वक़्तुल्बसर वक़्तुल्लिल्फ़र्ज, तुम्हारी शर्मगाह की हिफाजत हो जाएगी, तुम गलत जगह नहीं जाओगे, ज़िना नहीं करोगे, गलत काम नहीं करोगे। कितनी अहमियत अल्लाह के रसूल ने नौजवानों को दी है। और अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, अन उम्री फ़ी मा अफ़ना वन शबाबी फ़ी मा अफ़ला वन माली मिन ऐनक तसब्बुह फ़ी मा अन्फ़क़हु, कहाँ से माल कमाए, अल्लाह को भूल कर माल कमाए, जुमे की नमाज छोड़ के, जुमे की अजान हो गई, कारोबार करते रहते हैं, अरे बड़ा व्यापार आने वाला है, कोई ग्राहक आने वाला है, हराम की कमाई हो गई ना जी। तुम जो है अजान के बाद खुतबा शुरू हो गया, हराम की कमाई कमाए, धोखे की कमाई, गलत माल बेच के कमाए, हिसाब देखो जी कहाँ से कमाए, कैसा कमाए तुम्हारा माल। एक आदमी को सोचना चाहिए हर में, हर एक आदमी को, मैं किसी का हक तो नहीं मारा, मैं किसी पर जुल्म तो नहीं किया, मेरे पास जो पैसा आया हराम का तो नहीं आया। हराम का पैसा जिनके पास आता है उनकी औलाद बिगड़ जाती है। हराम की कमाई करने वाले अक्सर लोगों के बच्चे गलत हो जाते हैं, उनके खून के अंदर हराम कमाई का असर होता है, उनको नमाज की ख्वाहिश नहीं होती। बहुत बड़ी मुसीबत है जी। एक तो ये कि माल कहाँ से कमाए, वीमा अनफ़ हो वाइन अनफ़ हो, कहाँ खर्च करें, वो सवाल भी बड़ा मुश्किल, ये सवाल भी बड़ा मुश्किल। खाली सिर्फ 2 दिन का कल का हिसाब ले लीजिए आप, कल कितना कमाया, कैसा कमाए, कहाँ खर्च करें, इतना सिर्फ उठा लें, कितनी मुश्किल हो जाएगी। एक दिन का हिसाब भी आदमी देते हुए घबराएगा, नहीं होता जी। आखिरी बात यह फरमाई, तुमको जो दीन की बातें मालूम के अमल करे, कितना सख्त सवाल है जी, ये 5 बातों का सवाल दे जवाब देना पड़ेगा अल्लाह के पास, बाकायदा इनका सवाल होगा। इसीलिए मैं कहता हूँ कि लोग समझते नहीं कि क़ियामत में हमको वक्त का हिसाब देना पड़ेगा, अल्लाह के सामने खड़े होकर इन बातों का जवाब देना पड़ेगा। तो इसी तरह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आदमी से कहा, इग्तनिम खमसन क़ब्ल खमसिन, 5 बातों से पहले गनीमत जानो, शबाब का क़ब्ल हरामी का। यहाँ भी नौजवानों के लिए बहुत बड़ी नसीहत है, सबक है, नौजवान हो ना, नेकी कर लो, खूब कमा लो, जो कुछ तुम कर सकते आखिरत, नमाज पढ़ सकते, तहज्जुद पढ़ सकते, हज को गए तो कितना जो है जाकर और तवाफ कर सकते, क्या क्या नेकी के काम कर सकते थे। नौजवान हो, लोगों की मदद कर सकते, लोगों का बोझ उठा सकते। कहा कि शबाब का क़ब्ल हरमी का,
बूढ़े हो गए, अब तुम मोहताज बेजरा मस्जिद को पहुंचा दो भाई, कोई पकड़ के लाएगा मस्जिद को। नौजवानी में तुमको चाहिए था कि खूब नमाज पढ़ते, जमातों में शिरकत करते, बूढ़े हो गए मस्जिद को नहीं आने होता, घर में नमाज पढ़ते। घर में जो नमाज पढ़ेंगे उनका भी सवाब 27 नमाज का मिलेगा। पहले तुम जवानी में पढ़ते थे ना, अल्लाह ताला ने तुम्हारी कदर की, इसलिए अगर ये मजबूर भी हो गया है तो अल्लाह के रसूल फरमाते हैं उनको सवाब मिलेगा। अल्लाह के रसूल ने फरमाया आदमी सेहतमंद था, अल्लाह की इबादत करता था, बीमार हो गया जी, अस्पताल में है, कहीं कुछ है, वक्त पर नमाज पढ़ने होता नहीं, जहर पढ़ता, असर भूल जाता, असर को नहीं होता, कहा तो उसको नेकी लिखी जाएगी। जवानी में सेहतमंद जब था ना, करता था ना नेकी का काम, वो अकाउंट उसका बंद नहीं होता। बीमार भी हो जाए और सब कुछ भी हो जाए लिखा जाता है। तो मैं कहा घर में भी नमाज पढ़ेंगे 27 नमाज का सवाब मिलेगा। फरमाया शबाब का कबल हारने का वसहत का कबल सकमे का, तंदुरुस्त होना चलते फिरते उठते बैठते आते जाते गनीमत है जी, इसको गनीमत समझो। बूढ़े बीमार हो गए, अब तुम लोगों के मोहताज, बूढ़ा हो गया तो भी मोहताज, बीमार हो गया तो भी मोहताज, ले जाकर अस्पताल में दाखिल कर दिए। अब कोई ना कोई रहना, डॉक्टर आएगा, दवा देगा, इंजेक्शन लगाएगा, फुला करेगा, सेहतमंद होना जी, करो मेहनत करो। बीमार हो जाओगे तो क्या करोगे, नहीं होना। वगैना का कबला फकरी का, अल्लाह ने दो चार पैसे दिए ही ना, खर्च करो, आखिरत कमाओ, तुम्हारी कमाई में बरकत होगी। माल देने से घटता नहीं है, अल्लाह के रास्ते में खर्च करने से माल में बरकत होती है ना, माल में बरकत होती है। लेकिन देते वक्त नीयत होना कि अल्लाह मैं तेरे गरीब बंदे को दे रहा हूँ, अल्लाह मेरे माल में बरकत दे, अल्लाह नीयत करके देता है, नहीं कोई भी आदमी उठा के दे दिए, ना सोचे ना समझे, कुछ भी नहीं किए, उठा के दे दिए 100 रुपया 50 रुपया, बरकत नहीं होगी। सोचना अल्लाह ने इनका हक रखा है, मुझे अल्लाह ने हैसियत दी देने की और इसको मांगने के लिए रखा है, मैं इनको दे देता, अल्लाह तो कबूल कर, अल्लाह बरकत दे। अल्लाह गिना का अबला फकरे का, तुम ज़रा मालदार हो, 2-4 रुपया दे सकते हो, दो जी, तब तुम मोहताज हो जाओगे, हाथ फैलाने के लायक हो जाओगे ना। तुम अगर दिए हो मालदारी में, अल्लाह तुमको फकीर नहीं बनाएगा, अल्लाह तुमको लोगों का मोहताज नहीं बनाएगा, अल्लाह तुमको बेनियाज रखेगा। ये भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये सारी बातें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको बताई हैं और फरमाया फराहा का कबल शुगली का। टाइम मिलता है अल्लाह को याद कर लो जी, अल्लाह को याद कर लो, कितना फ़ायदा होगा तुम्हारा, अल्लाह को याद करो। टाइम जब भी मिलता है, कोई आदमी समझे दुकान है उसकी, कारोबार करता है, गांव कोई आया नहीं, अल्लाह को याद करते रहता है, कुरान पढ़ते रहता है, तस्बीह पढ़ते रहता है, थोड़ा वक्त मिला, ये ग्राहक आया खरीद के गया, दूसरा का कर 2 मिनट, 2 मिनट में कितनी मरतबे सुभान अल्लाह पढ़ लिया। देखो ऐसा है ना, ये तुमको जो खाली वक्त मिलता इसको तुम गनीमत जाओगे, काम में लग जाओगे, फिर अल्लाह को याद नहीं करोगे ना। खराब का कबला शुगले का, तुम मसरूफ़ होने से पहले जो फारिग होते हो, तुम्हारे पास जो टाइम है उसमें अल्लाह को खूब याद कर लो। इसीलिए अल्लाह के रसूल फरमाते हैं नियामतानी मकबूल फीमा कथिर मिन नास, दो नियामतें ऐसी हैं कि अल्लाह ताला ने सबको दी हैं लेकिन लोग उनकी कदर नहीं करते, धोखे में हैं। क्या दो नियामतें जी? अल्लाह के रसूल ने नहीं फरमाया घर दिया है, कार दिया है, हवाई जहाज नहीं जी, सेहत, दो चीज़ें बताई क्या, सेहत हो तंदुरुस्ती, ये भी अल्लाह ने सबको दी है, सबको दी अल्लाह का। कहा
कहा कैसा वो अस्तिहा यह बताया, और तुम्हारे मशगूल होने से पहले जो फारिग हो खाते, ये दो नियमतें नियमतान गई तो मकबूल की ना कते अस्तिहा वल फराग, खाली औकात जी आप घर से निकले मस्जिद को आए तो क्या करते हैं आप, बात करते हुए आते हैं ना, उसको भी बेज़रूरत बातों में इंसान वक्त ना जाए, अपनी ज़बान की हिफाज़त करने को आते हैं। अल्लाह के रसूल ने कहा अल्लाह की याद करते रहो, अल्लाह को याद करते रहो, वज़ू बना के घर से निकले मस्जिद को आए, घर से मस्जिद तक आए ना सवाब जी 100 कदम है तुम्हारे घर से मस्जिद, 100 सवाब और 100 गुना मिटाएंगे, कितना बड़ा सवाब है जी, कदर नहीं करते, समझते नहीं। इसीलिए दीन की तालीम हासिल करना हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है, अगर उसको मालूम हो कि इतना सवाब है कौन इसको छोड़ेगा, ज़रूर आएंगे ना आके, यहाँ कोशिश करेंगे जल्द से जल्द मस्जिद पहुँचने की। जुमे का दिन है जी, कितने लोग आए, आधी मस्जिद खतबे के बाद भरी, आधी मस्जिद खाली थी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जुमे का दिन जब होता है गेट पर दरवाजे पर फरिश्ते बैठ जाते हैं, सुबह से बैठते होंगे अल्लाह मालूम कब से बैठते हैं, जो पहली घड़ी में आया उनको एक ऊँट सदका करने का सवाब लिखते, उनका नाम लिखते पहली घड़ी में आया, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ फिफ्थ एक एक कालम बना के लिखते, पहली घड़ी में जो आए समझ लें 11 बजे एक ऊँट सदका करने का सवाब, सुभान अल्लाह 5 लाख 6 लाख 7 लाख का एक ऊँट जी, अभी गई कुर्बानी कल आखिरी दिन था, ये बैल खरीदने के लिए 50,000 की 40,000 और ऊँट तो लाखों में जाता, क्यों इतनी गफलत है, वक्त की ख़तर नहीं, इस वक्त साहब ने इसे किया, तुम्हारा नाम नहीं है अल्लाह के रजिस्टर में, क़यामत के दिन पूछेंगे अल्लाह जुमे की नमाज़ पढ़े, हाँ पढ़ा, अच्छा तुम्हारा नाम तो नहीं है, फरिश्ते तो नहीं लिखे नाम तुम्हारा, क्यों इसी गफलत की ज़िंदगी, वक्त के मुतल्लिक अल्लाह पूछेगा नहीं क्या, कोई मजबूरी थी तुम्हारी, आए आए कुछ भी हादिसा हो गया कुछ भी हो गया अल्लाह ना करे, लेकिन आए नहीं। दूसरी घड़ी में आए एक भाई एक गाय काट के सदका करने का सवाब, तीसरी घड़ी में बकरा, चौथी घड़ी में एक मुर्गी, चौथी वक्त में आए एक मुर्गी सदका करने का सवाब, आखिरी घड़ी अजान से थोड़ी देर पहले खतीब मिंबर पर खड़े होने से पहले आए ये ठंडा सदका करने का सवाब मिलेगा। अब उसके बाद जितने लोग आए खुतबा शुरू हो गया, नहीं है जी तुम्हारा नाम, कितनी बड़ी गफलत हुई जी, इंसान बहुत सारे नेकी का काम खुद कर सकता है लेकिन इंसान समझ में नहीं आता उनके करने के लिए, जैसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अल ईमानो दिसुंगा सितूना शोबा फआलाहा ला इलाहा इल्लल्लाह वादनाहा इमातुल अदा अनित तरीक, ईमान के 70 काम हैं, 60 से ज़्यादा काम है या 70 से ज़्यादा काम है, दोनों हदीस आई है, सबसे उम्दा बेहतरीन ज़्यादा सवाब ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार करके ईमान लाना, काफिर अगर है ईमान सबसे बड़ा जी, इसी एक कलिमे से उसको जन्नत मिलेगी, और एक छोटी नेकी क्या है, रास्ते से तकलीफ दे चीज़ को हटा देना, रास्ते से तकलीफ दे चीज़ को हटा देना, आप गए देखा पत्थर है सोचे कि देखो ये पत्थर है किसी भी टू व्हीलर इस पर चढ़ेगी गिर जाएगा, कोई भी होगा उसको आपने हटा दिया। वैसे एक हदीस में जो भी आया एक आदमी देखा ये दरख्त की टहनी साफ नीचे आ गई है, जो भी जाते हैं सर को मार लगते हैं, कहा कि देखो कितनी तकलीफ होती है, उस डाली को काट दिया लोग आसानी से आने जाने लगे उसकी वजह से उसको जन्नत मिली। अब हमारे यहाँ देखिए ये मेट्रो की वजह से रास्ता तंग हो गया एकदम,
टू व्हीलर में आते लोग, इधर उधर तीन व्हीलर खड़ा देते हैं, आप तकलीफ देते हैं लोगों को। अल्लाह के रसूल तो फरमाते हैं तकलीफ दे चीज़ को हटाना, तकलीफ नहीं देना। तुमको कहीं ले जाके दूर खड़ा करना चाहिए, चल कर आओ, एक एक कदम पर तुमको नेकी मिलेगी, सवाब मिलेगा। लेकिन ला के खड़ा कर दिए, आने जाने वालों को सबको परेशानी तकलीफ, समझते नहीं हैं। ये भी दीन है, दीन हर छोटी बड़ी नेकी को बताया गया, दीन में हर बुराई को बताया गया है। लिहाजा इन सारी बातों पर हमको अमल करना चाहिए। शुरूरी ज़िंदगी सब ठीक है क्या, हमें करते सो नहीं जी गलत है जी, टू व्हीलर यहाँ रोके ये दुकान वाले को परेशानी होगी, इधर से रास्ता बंद हो जाएगा, ट्रैफिक वाले क्या बोलेंगे। सोचता है जी आदमी नहीं चल कर जाएंगे, घर में टू व्हीलर छोड़े चल कर जाएंगे ना, सवाब मिलेगा। ऐसे एक मुसलमान सोचता है, लेकिन ये सब कब होगा, शुरूरी ज़िंदगी गुजारे तो। यानी हर काम सोच समझ के करना चाहिए। एक इंसान की, एक मुसलमान की वक्त की कदर कितनी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा करती हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बैतुल खला से निकल जाते दुआ पढ़ते गुफरानका, गुफरानका सही हदीस इतनी है, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अज़हबानिल अज़ा वाफ़ानी, ये हदीस भी है लेकिन ज़ईफ़ हदीस है। सही हदीस क्या है, गुफरानका, क्या मतलब इसका, अल्लाह मुझे माफ़ कर दे। अल्लाह गुफरानका मतलब क्या है, अल्लाह मुझे माफ़ कर दे। क्या गलत काम करे जी, लेटरिन को गए, ज़रूरत है इसी जा कर के वापस आए, क्यों अल्लाह से माफ़ी चाहते हैं। कहा कि इसमें बड़ी मसीहत है, इंसान एक मुसलमान का हर वक्त हर मिनट अल्लाह की याद में गुजरता। अब लेटरिन में थे, वहाँ सुभान अल्लाह नहीं पढ़ सकते, अल्हम्दुलिल्लाह नहीं पढ़ सकते, कुछ भी नहीं पढ़ सकते ना, तो इतना टाइम मेरा गया ना, अल्लाह मुझे माफ़ कर दे। अल्लाह इतनी देर मैं तेरा नाम भी नहीं ले सका, तेरी तस्बीह भी नहीं पढ़ सका, तुझे याद भी नहीं कर सका ना अल्लाह। कैसे हमारे नबी ने सिखाया जी, हमारा वक्त कितना कीमती है, इसकी कदर आपको करनी चाहिए। हमारा वक्त मामूली नहीं है, बहुत कीमती वक्त है, इसकी कदर करो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ करते थे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया इबाद अल्लाह, अल्लाह के बंदो, अल्लाह से तौबा इस्तिगफार करो जी, तौबा इस्तिगफार करो, अल्लाह माफ़ कर दे। अल्लाह कितने गुनाह करते जी, सुबह से शाम तक। गुनाह का मतलब ये समझते लोग, गुनाह का मतलब शराब पीना, चोरी करना, नमाज छोड़ना, किसी को बेहक ना हक मारना, किसी को कर्ज लेकर नहीं देना, ये सब गुनाह। ये भी गुनाह है जी, बड़े गुनाह ये भी हैं। अल्लाह की याद से गाफिल हो जाए ना, ये भी ऐसे है। मैया शान दिक्र रहमानी नुकैद लहो शैतान, नुकैद लहो शैताना फहुवा लहु क़रीन। अल्लाह फरमाते हैं जो भी आदमी अल्लाह की याद से गाफिल हो जाएगा, शैतान उस पर मुसल्लत हो जाता है। नुकैद लहु क़रीना, शैतान को उसके पीछे लगा देते हैं। हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, अल्लाह जिस बंदे के साथ नेकी करना चाहता है उसको वक्त का सही इस्तेमाल बताता है, और जिस आदमी को अल्लाह भलाई नहीं करना चाहता उसकी गफलत की वजह से, वक्त की खतर उसके पास कुछ भी नहीं, बेकार बातें करते रहता है। सुभान अल्लाह किस कदर परेशानी है जी। हमने देखा अपने ज़माने में, यहाँ तमिलनाडु के तमिल के लोग जहाँ आते थे हज के लिए, इडली खाने के वास्ते मक्के में आए ना, पूछते इडली सांभर कहाँ मिलेगा, एक मील दूर है, जाकर इडली सांभर खा के आते। कैसे बेवकूफ़ लोग हैं, जाने आने कितना देर लगा जी, उतनी देर अगर मक्के की मस्जिद में नमाज पढ़ते, 8 रकात 10 रकात नफिल पढ़ते, कितना सवाब मिलता जी। खाने में टाइम गया, बातों में टाइम गया, जो जो जाते हैं ना कि अल्लाह को याद करते हुए जाते हैं, पूछते जाते हैं
इडली की दुकान कहाँ है, सांभर की दुकान क्या है, कैसे बेवकूफ़ लोग होंगे। वक्त के हमारे पास कदर नहीं है, लिहाजा मेरे भाइयों वक्त की कदर करो। खासकर औरतों से कहना यह है, जब भी बैठ जाती हैं औरतें इधर उधर की बातें करने लगती हैं, कपड़े की बातें, जेवर की बातें, साहब किसका रिश्ता, किसका निकाह, किसके घर में क्या तलाक हुई, किसका शौहर खुश है, कौन बीवी शौहर को सताती और कौन शौहर बीवी को सत, यही सब औरतें बात करते रहती हैं आमतौर पर। अल्लाह बचाए, हो सकता है कि हमारी बहनें ऐसे ना करती हों, लेकिन वक्त बर्बाद बहुत करती हैं औरतें। इसलिए अल्लाह के रसूल की बीवियों को हुक्म दिया गया, घर में रहो, घर में रहो, अल्लाह को याद करते रहो। वखरना बीवी तुकुन्ना भला तबर जन्ना तबर जल जाइए तो लोला, देखो घरों में रहो जी, बनाओ श्रृंगार करके मत जाओ, घर से बाहर मत निकलो, और घर में रहते होते याद करते हो, नमाज पढ़ो, ज़कात दो, अल्लाह को याद करते रहो। नबी की बीवियों को अल्लाह ने हुक्म दिया, हमारी बहनों को भी यही नसीहत है। जैसे मेरे भाइयों वक्त की कदर करो, हमारा एक एक मिनट अल्लाह के यहाँ हिसाब देना है हमको, हम कदर करेंगे वक्त की, ज़िंदगी में बड़ी बरकत होगी। और मैं दरख्वास्त करूँगा सारे लोगों से, जुमे की अजान होने से पहले मस्जिद को आओ, वरना तुम्हारा नाम नहीं है। आए खुतबा सुने, पाँच मिनट लेट से आए जी, पाँच मिनट लेट से आए, बस क्या हुआ, तुम्हारा नाम नहीं है जी, पूरा सवाब गया तुम्हारा, जुमे की नमाज का सवाब मिलेगा, मस्जिद को आने का सवाब नहीं मिलेगा, तुम्हारा नाम नहीं है जुमे की नमाज में, वो सवाब अलग है, मस्जिद को आने का सवाब अलग है। आप सारे लोगों से दरख्वास्त है, जल्द से जल्द, आज तो हर शख्स के पास घड़ी है, हर शख्स को जानता है कौन सा वक्त है, आना चाहिए, आके नमाज पढ़ेंगे सवाब मिलेगा ना। सारे लोग इसका ख्याल करें और अपने वक्त को ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे कामों में इस्तेमाल करने की कोशिश करें, अल्लाह तो उम्मीद है। अकुल कौली हाज़ा वास्तग़फिरुल्लाह लि वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन फ़स्तग़फ़िरूहु इन्नहु ग़फ़ूरुर रहीम।